ऑल इंडिया इमाम तंजीम के सदर मौलाना उमर अहमद ने कहा कि फ्रांस में जो कुछ घटना घटी है मैं उसकी बहुत निंदा करता हूँ कड़े शब्दों में निंदा करता हूँ और तमाम पूरी दुनिया आज निंदा कर रही है दूसरे मज़ाहब उनके नबियों या उनके तरीककार को बदनाम करना हमारे हकूक में नहीं है लेकिन हमें यह भी ध्यान रखने की जरूरत है कि उनके खिलाफ एहतजाज होना चाहिए अवतारों को गुरुओं को संतों को किसी के भगवानों को बुरा कहें या उनका मजाक बनाए यह बिल्कुल अच्छी बात नहीं है हाँ, लेकिन हमें इस बात का भी ख्याल करना होगा कि तशद जिस तरह से आज पूरी दुनिया के अंदर फैल रहा है विरोध करना हमारा हक हाँ है हमें ज़रूर करना चाहिए लेकिन हमारी उसकी एक मर्यादा भी होनी चाहिए उन्होंने कहा कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा लोगों को मुआफ़ किया और हमदर्दी की जिंदा मिसाल थे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पीस बी अपॉन हिम वो पूरी दुनिया के लिए रहमतुल लिल आलमीन बनकर आए उन्होंने तो माफ करने का किरदार पेश किया था उनके साथ जुल्म किया लोगों ने उनके ऊपर तमाम तरह के मामले किए थे तो उसके बावजूद आपने माफ किया ये उनका किरदार था दहशतगर्दी और मासूम लोगों को नुकसान पहुंचाने के लिए इस्लाम में कोई जगह नहीं है इनोसेंट लोगों को मार देना ये इस्लाम नहीं है बेवजह किसी पर जाके जुल्म करना ये इस्लाम नहीं है मैं अल्लाह के बारगाह में दुआ करता हूं कि वहाँ के जो राष्ट्रपति हैं इमानुल मैक्रोन अल्लाह ताला उनको हिदायत की तोहफ़ी ता फ़रमाए पूरी दुनिया के अंदर जिनको अल्लाह ने हिदायत दी उनको सबको हिदायत की तोफ़ी कतः फरमाए हमारा किरदार दुआ होना चाहिए हमारा किरदार उनके लिए रसोल सल्लम पूरे रहमत आलमीन बन के आए हमें उनकी सीरत को आम करना चाहिए अगर उनकी रसोल सल वसम की सीरत अगर उन्होंने पढ़ी होती तो शायद इस तरह का वो कोई बयान नहीं देते अब यह हम पर मनहसर है कि हम दहशत गर्दी के फैलाव को रोकें और उसके बजाय अपने दरमियान और भाईचारा फैलाएं क्योंकि इस्लाम अमन का मज़हब है तो हमें आज वक्त है कि हम किसी तरह से भी तशद फैलने ना दें किसी तरह से भी हमें अमन का ख्याल रखना होगा इस्लाम पीस का और सलामती का मज़हब है जिसे आज आम करने की जरूरत है मैं तमाम पूरी दुनिया से यह अपील करना चाहता हूँ कि खुदा रहा इनोसेंट लोगों को ना मारें और किसी तरह से भी तशद ना फैलाएं बहुत सारी साजिशें ऐसी चल रही हैं जो हमें लड़वाना चाहती हैं हमें आपस में भिड़वाना चाहती हैं तो इसलिए सोशल मीडिया पे जिस तरह से कोई ऐसी बात सामने आए तो उसका ख़्याल करें तो मैं समझता हूँ कि आज जिस तरह से पूरी दुनिया के अंदर इस समय तशद फैल रहा है मैं तमाम अमन की अपील करना चाहता हूँ कि तमाम सभी लोगों से कि तशद नहीं होना चाहिए तशद इस्लाम का हिस्सा नहीं है इस्लाम और मोहम्मद सल्लम अमन का पैगाम लेके आए अमन की बात इस्लाम करता है तशद की बात या तशद की कोई जगह हमारे यहाँ नहीं है और रसोल अलैहि वसल्लम उनकी जो तलीमत हैं वो प्यार और मोहब्बत है उसको आम करें इसी की आज ज़रूरत है बहुत बहुत शुक्रिया